बनफशा, जिसे वाइल्ड वायलेट या स्वीट वायलेट के नाम से भी जाना जाता है, मार्च और अप्रैल में पहाड़ों पर पाई जाने वाली एक आयुर्वेदिक औषधि है और इस औषधि का प्रयोग सर्दी, खांसी और जुकाम के लिए प्रयोग किया जाता है। ये एक लाइट पिंक कलर का फूल होता है और इसे सुखाकर इसका काढ़ा या इसकी चाय बनाई जाती है और विशेषकर ये छोटे बच्चों के लिए बहुत ही गुणकारी होती है। हमारे यहाँ हम बचपन से इसको यूज करते आए हैं, आप भी इसे कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये फूल लगता है देखने में और इतने ही इसमें गुण भी है।